हाय एवरीवन, वेलकम बैक। दिस इज डॉक्टर निकिता सैलानी। आपके अपने यूट्यूब चैनल में मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं चर्चा करूंगी हिकअप, हिचकी क्या होता है, इसके क्या क्या कॉजेस है, मीन्स कारण, और किस होम्योपैथिक मेडिसिन से इसको ठीक किया जा सकता है। बट उससे पहले आप मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लें। वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव है और अदर इंफॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी भी आपको चैनल के थ्रू मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। हिकअप, हिकअप मीन्स हिचकी, जो एक्चुअली इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन है। बट किस चीज का इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन है? जो हमारे एक डायफ्रामेटिक मसल्स होती है, हमारे चेस्ट और एब्डोमेन, पेट और छाती के बीच में एक डायफ्रामेटिक मसल्स होती है, उसमें इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, जिसके कारण हमें हिचकी आती है। अब इनवॉलेंट्री कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है? इसलिए होता है क्योंकि जो हमारे वोकल कॉर्ड्स होते हैं यहाँ पर, जिनसे हम बात करते हैं, वो वोकल कॉर्ड्स सडनली क्लोज हो जाते हैं, जिसके कारण हमें हिचकी आने लगती है। ये जनरल हो गया हिचकी के बारे में। अब इसके कॉजेस बात कर ले। ऐसा क्यों होता है? वोकल कॉर्ड्स क्यों आपके क्लोज होते हैं? ये आप या अधिक मात्रा में ज्यादा खा लें, या आप अल्कोहल ज्यादा ले लेते, जो लोग अल्कोहल इंटेक करते हैं, या आपको अचानक सडनली कोई एक्साइटमेंट वाली बात पता चल जाती है, या कोई समस्या हो जाती है, जिसके कारण आपको ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। कुछ मेडिकल कंडीशंस भी रहती है जिनके कारण ये ऐसा होता है। आपको टेम्परेचर चेंजेस में, कभी कभी गर्मी की वजह से भी आपको हिचकी की प्रॉब्लम होने लगती है, या फिर आप कुछ सॉलो करते हैं, जब आप च्युइंगम च्यूई करते हैं, तो उसके कारण भी ये वोकल कॉर्ड्स आपका सडनली क्लोज हो जाता है, जिसके कारण आपको हिचकी आने लगती है। हिचकी सामान्य तो कुछ मिनट की होती है, मीन्स कुछ 1 मिनट की, या किसी किसी को 1 सेकंड भी आती है। बट यदि ये कुछ घंटे कंटिन्यू, या दिन या सप्ताह तक चलती रहे, तो ये चिंता का विषय बन जाता है, जिसके लिए हमें डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए, ये कि ये नॉर्मल कंडीशन है, हमारी बॉडी में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ गई है। यदि आपकी हिचकी, हिकअप अगर 48 घंटे से, मीन्स 2 दिन से ज्यादा आती है, तो कुछ फैक्टर है, मैं जो बताती हूँ, जरूरी नहीं है कि सब फैक्टर सभी में प्रेजेंट होंगे, बट हो सकते हैं प्रेजेंट। या तो आपका वेगस नर्व, जो वेगस नर्व होती है आपकी 10th क्रेनियल नर्व, वो, और जो फ्रेनिक नर्व, जो डायफ्राम की मसल्स पे एक नर्व होती है, वो नर्व में इरिटेशन होने लगता है, ये इसका कारण हो सकता है। या गले में आपके खराश हो, गले में दर्द हो, या लैरिंग्स में आपके इन्फ्लामेशन हो गया हो, या आपके गले में गॉइटर हो। गॉइटर बहुत किसी केसेस में होता है, बट सभी में नहीं होता। या आपके कभी कभी बाल आपके कानों पे टच करते हैं, जिसके कारण कान के अंदर इरिटेशन होने लगता है, और उसी इरिटेशन से ये वोकल कॉर्ड अपने क्लोज हो जाते हैं। ये कॉज हुआ। कुछ सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जो हमारा सेंट्रल, ये बीच का सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, उसके भी कॉजेस होते हैं, उसकी वजह से भी हो सकता है। किसी के सीएनएस में आपके ट्यूमर हो गया हो, या सेंट्रल नर्वस की अदर डिसीज हो गई हो, या इंजुरी, चोट लग गई हो आपके सीएनएस में, या किसी कारण, जो चोट के कारण आपका जो रिफ्लेक्स है, हिकअप रिफ्लेक्स है, जो हिकअप मीन्स हिचकी जिस रिफ्लेक्स से कंट्रोल होती है, वो डैमेज हो गया हो, या आपको एंसेफेलाइटिस हो गई हो। एंसेफेलाइटिस मीन्स जो हमारा ब्रेन होता है, उसके ब्रेन, हमारी मस्तिष्क के ऊपर एक लेयर होती है, ऊपर की लेयर, जिसको एंसेफेलॉन कहते हैं। एंसेफेलाइटिस मीन्स उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, ब्रेन की लेयर में सूजन आ जाती है, तब ये एंसेफेलाइटिस हो जाता है। उसके कारण भी आपको हिचकी आ सकती है। स्ट्रोक्स हो जाते हैं, किसी को ब्लीडिंग होने लगती है, एमआई हो जाता है, या मीनिंजाइटिस हमारे जो ब्रेन होता है, उसमें 3 लेयर्स होती हैं, जिनको मीनिंजियल लेयर्स बोलते हैं। जो मीनिंजियल लेयर्स, पाया मैटर, ड्यूरा मैटर, एरेक्नोइड मैटर, ये 3 लेयर्स के नेम है। इन तीनों लेयर्स में
यदि इन्फ्लामेशन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, मीन्स इन्फ्लामेशन के सभी सिम्टम्स प्रोड्यूस हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में ये हिकअप की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। सर्टेन मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स भी होते हैं या ड्रग्स भी होते हैं डिसऑर्डर्स, जैसे डायबिटीज हुई आपकी या इलेक्ट्रोलाइटिक इम्बैलेंस हुआ या आपका ये ट्रैंकुलाइजर्स, जैसे मैंने बोला ना ड्रग्स भी हो सकते हैं, तो ट्रैंकुलाइजर्स भी इस पे अफेक्ट करते हैं, जिसके कारण लेने पर आपको हिचकी आने लगती है। कुछ रिस्क फैक्टर भी होते हैं जिसमें मेनली मेन में प्रॉब्लम ज्यादा होती है एज कंपेयर टू फीमेल्स। कुछ फैक्टर्स होते हैं जैसे कि आपकी इमोशनल स्ट्रेस, ज्यादा स्ट्रेस लेने लगते हैं अपन बैठे बैठे, तो उसके कारण आपको एंजाइटी के कारण आपको हिचकी आने लगती है। या सर्जरी, कभी कभी कोई सर्जरी जब कराते हैं तो उसमें एनेस्थीसिया दिया जाता है, जिससे कि बॉडी में साइड इफेक्ट्स हो जाता है हार्मोनल, जिसकी वजह से आपको ये हिचकी की हिकअप की प्रॉब्लम आने लगती है। अब कॉम्प्लिकेशन की बात कर ले, क्या क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। जैसे आपको कंटिन्यू हिचकी आती रहे तो उससे क्या प्रॉब्लम होगी, आपको क्या कॉम्प्लिकेशन होगी, आपको खाने में प्रॉब्लम होगी, ईटिंग करने में प्रॉब्लम होगी, सोने में आप सो नहीं पाएंगे, हिचकी आएगी आपको, या बात करने में आपको प्रॉब्लम होगी। अब बात कर लेते हैं ये आपकी हिचकी मीन्स हिकअप कैसे ठीक होगी, मीन्स होम्योपैथिक ड्रग से ठीक होगी। तो उसके लिए फर्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट ड्रग है इग्नीसिया एमेरा। इग्नीसिया एमेरा मोस्टली हिकअप के लिए यूज किया जाता है, बट जब पेशेंट को बहुत ज्यादा हिचकी आने लगे, स्टमक उसका मीन्स जो आमाशय है उसका खाली खाली सा लगने लगे, ईट करने पर भी उसको रिलीफ मिलता है, खाने पर पेट अंदर की तरफ ढसा ढसा सा लगने लगे, मीन्स उसने खा लिया बट उसका पेट अंदर की तरफ ढसा लगेगा कि पेट में कुछ है ही नहीं, उससे खाने के बाद भी उसको आराम नहीं मिलता, पसीना बहुत आता है उसको, नोज के मेनली यहाँ पर नोज का ये जो एरिया होता है उसके स्मॉल स्पॉट पर उसको पसीना बहुत ज्यादा आता है, और जब पसीना आता है तो उससे पसीने से स्वेट से उसको रिलीफ भी नहीं मिलता। पेट में उसके क्रैम्प्स होते हैं, मरोड़ टाइप की होती रहती है, फ्लैटस उसको गैस पास होती है कांटेक्ट से या उसको हिलने से रिलीफ मिलता है, उसको खट्टी डकारें आने लगती हैं, खट्टी डकार या स्टूल जाने की डिजायर होती है बार बार उसको, बट स्टूल से उसको आराम नहीं मिलता बट डिजायर होती। ये सभी सिम्टम्स के साथ आपको इग्नीसिया एमेरा 30 पोटेंसी में थ्राइस अ डे मीन्स दिन में 3 बार लेना है, ठीक है। टंग पर 2-2 बूंद दिन में 3 बार। नेक्स्ट मेडिसिन है आपकी चिंकुना ऑफिसनेलिस। चिंकुना ऑफिसनेलिस मेडिसिन पेशेंट को जब बहुत ज्यादा वॉमिटिंग हो रही हो, और वॉमिटिंग किस टाइप की, अनडाइजेस्टेड फूड की, जो वॉमिट कर रहा है तो उसमें फूड जो है वो डाइजेस्ट नहीं हुआ, फूड सॉलिड फॉर्म में निकलेगा और पेट उसका फूल जाता है, डिस्टेंडेड एब्डोमेन हो जाता है उसको, जो भी कुछ थोड़ी सी भी कुछ भी चीज खाता है पेशेंट तो उससे उसके बॉडी में गैस बनने लगती है, डकारें आने लगती हैं उसको, और डकारों से आराम उसको नहीं मिलता, भूख बहुत ज्यादा लगती है पर खाने का पेशेंट को मन नहीं करता, हिचकियां आती रहती हैं। इस कंडीशन में आपको इन सिम्टम्स के साथ आपको चिंकुना ऑफिसनेलिस सेम 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना है, टंग पर 2-2 बूंद। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन है आपकी नक्स बॉम्बिका। नक्स बॉम्बिका जो मेडिसिन होती है उसको पेशेंट को जब स्पाइसी फूड उसने ले लिया या आपका अल्कोहल ले लिया तो उसके कारण उसको कॉफी पीने से या आपको टोबैको खाने से या ज्यादा ओवर ईटिंग करने से, इसका एक कॉज है ना ड्रिंकिंग, अल्कोहलिक ड्रिंकिंग, ओवर ईटिंग, उससे हिकअप आती है, तो पेशेंट को उससे हिचकी आने लगती है, या पेशेंट सोचता है बहुत ज्यादा बट उसे
वॉमिटिंग के लिए सोचता है कि मुझे वॉमिटिंग आ जाए जिससे कि मुझे रिलीफ मिल जाए, बट उसको वॉमिटिंग आती नहीं है पेशेंट को। खाने के बाद पेशेंट का खाना खा लिया, उसने कुछ भी खा लिया, उसका 2 से 3 घंटे तक दिमाग कहीं किसी काम में लगता ही नहीं है। टोटली खाने के बाद उसे रेस्ट करना पड़ता है, लेटा रहता है ऐसे, और पेट में उसके कंस्ट्रक्टिव क्रैम्प्स होते हैं, इठन टाइप की, जैसे कि रस्सी को आपको बांध दिया हो, इस तरीके से उसको होते हो, पेट उसका फूल जाता है। इस कंडीशन में आपको इन सिम्टम्स के साथ नक्स वोमिका का 1 डोज रात को सोते समय लेना है, क्योंकि नक्स वोमिका बेड टाइम पर दी जाती है, सोने के टाइम पर दी जाती है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन है आपकी हायोसाइमस। हायोसाइमस नाइग्रा जो मेडिसिन है वो नर्व का कंप्रेशन हो रहा है, उसके कारण ये आपको हिकअप की प्रॉब्लम है, उसमें हायोसाइमस यूज की जाती है। ये बहुत अच्छी मेडिसिन है हिचकी के लिए। खाने के बाद, जब पेशेंट को खाने के बाद, कुछ भी पीने के बाद, या बात करने के बाद, या कोई गाना गुनगुनाता है उसके बाद उसको हिचकी आती है और उसे आराम बैठने से मिलता है। हिचकी आ गई, उसे बैठने से आराम मिलने लगेगा, धीरे धीरे उसकी हिचकी चली जाएगी। उसको इल्यूजन होता है कि वो एक पर्सन को देख रहा है, बट वो उसे मेनली एक पर्सन ना दिखते हुए उसके 2 पर्सन दिखते हैं। इस कंडीशन में आपको इग्निसिया एमेरा लेनी है। और एक और इग्निसिया का पिकुलियर सिम्टम्स है कि पेशेंट हंसने की जो बात होती है उस पे वो सैड हो जाता है, और जो सैड वाली बात होती है, दुख की बात होती है, उसमें वो हंसने लगता है। ये इसकी मेंटल कंडीशन होती है इस टाइप के पेशेंट की। तो उस कंडीशन में हमको इग्निसिया एमेरा 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना है। सेम आपको टंग पे 2-2 बूंद दिन में 3 बार डालना है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मेडिसिन है आपकी ब्रायोनिया। ब्रायोनिया जो दी जाती है वो इसलिए दी जाती है क्योंकि पेट पर, जो उसके स्टमक पे, आमाशय में जो प्रेशर लगता है, जैसे कि उसको स्टोन मीन्स उसके पेट में, आमाशय में स्टोन रख दिया हो, ठीक है, उसको डिस्पेप्सिया हो जाता है, बदहजमी टाइप की हो जाती है, खट्टी डकारे टाइप की आने लगती है, और स्टमक में दर्द होने लगता है, जी मचलाने लगता है, और बेहोशी टाइप की होने लगती है, मीन्स बेहोशी, फेंटनेस होने लगती है। पेशेंट को लगता है कि उसको खाने से आराम मिल जाएगा, वॉमिटिंग आने लगती है उसको। ब्रायोनिया में मेनली क्या, ज्यादातर सिम्टम्स प्रेशर अप्लाई करने से, जैसे कि उसके पेट में दर्द हो रहा है, हिचकी आ रही है, तो यह डायफ्राम मसल्स पे प्रेशर कर लेगा तो उसका हिचकी आना बंद हो जाएगी, तो उसमें रिलीफ मिल जाता है। बट जो उसकी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स जो होती हैं उसमें रिलीफ नहीं मिलेगा। इस सभी सिम्टम्स के साथ आपको ब्रायोनिया 200 पोटेंसी में दिन में 3 बार लेना है। सेम आपको टंग पर 2-2 बूंद अप्लाई करना है। अगर टंग में आपके इरिटेशन होता है तो आप 1 टीस्पून में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें 2 बूंद डाल लें और उसको आप सॉलो कर लें, ठीक है। आई होप आपको मेरे हिकअप की जानकारी अच्छी लगी होगी और आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट से आपके हिकअप के सिम्टम्स के, हिकअप एक डिसीज नहीं है, इट इज अ टाइप ऑफ सिम्टम्स, इस सिम्टम्स में आपको रिलीफ मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं डॉक्टर निकिता सैलानी नेक्स्ट टॉपिक लेके जल्द मिलूंगी। थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग।